गुड इवनिंग फ्रेंड्स, विनीत फ्रॉम जस कल्याण प्रोडक्शन। आज ये वीडियो उनके लिए है जिनके पास इन्फिनिक्स जीरो 5G 2023 फ़ोन है। बिकॉज़ इस फ़ोन में सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो आ रही है वो ये आ रही है कि कीपैड की जो वाइब्रेशन है और साउंड है वो बंद नहीं हो पा रही है। जैसे नॉर्मली हम सेटिंग में जाके कर लेते हैं किसी भी फ़ोन में, बट इसमें वो ऑप्शन नहीं आ रहा है। लेट मी शो यू। सेटिंग में गए और यहाँ पर सिस्टम में गए, फिर लैंग्वेज इनपुट में गए। इसके बाद हम फिज़िकल कीबोर्ड में तो कुछ है नहीं, ठीक है, क्योंकि इसमें इनबिल्ट कीबोर्ड है। और इसके बाद फिर हम इसमें ऑन स्क्रीन कीबोर्ड में जाते हैं। यहाँ पे मैनेज ऑन स्क्रीन कीबोर्ड है। इसमें आप देख सकते हैं कि सिक्योर कीबोर्ड का जो ऑप्शन है ये डिसेबल है। इसे हम इनेबल डिसेबल कुछ नहीं कर सकते, ये इनबिल्ट सिस्टम में है, इसलिए हम इसको एडिट नहीं कर सकते, जिसकी वजह से हम कीबोर्ड की जो सेटिंग है, कीपैड की साउंड वाइब्रेशन वो ऑफ़ या ऑन ऑफ नहीं कर पा रहे हैं। तो इसका एक सोल्यूशन मैंने निकाला है जो बहुत ईजी है, आप लोग आराम से कर सकते हो। इसके लिए आपको जैसे व्हाट्सएप पे जाना है, व्हाट्सएप पे गए और यहाँ पे जैसे ही हम ये टाइप करते हैं तो वाइब्रेशन होता है ये, राइट। तो मैंने फ़िलहाल ऑफ़ किया हुआ है इसलिए नहीं शो हो रहा है। तो इसको सोल्यूशन ये है कि आप यहाँ पे टिक कीजिए, ये जो आइकन बना हुआ है इस पर टिक करने के बाद साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन आता है। ये देखिए आप यहाँ पर आ रहा है साउंड वाइब्रेशन। इसके बाद आप ये की प्रेस ऑन वॉल्यूम में इसको ऑन या ऑफ़ कर सकते हो। ये देखिए, इसको ऑन या ऑफ़ कर सकते हो, सेम वाइब्रेशन है, इसको ऑन या ऑफ़ कर सकते हो। तो यहाँ से आप इस प्रॉब्लम का जो है अपनी शॉर्ट आउट कर सकते हो। और इसका यही एकमात्र सोल्यूशन है। सेटिंग में जाकर इसका कोई ऑप्शन नहीं है जहाँ से हम इसको बंद कर सकें, जैसे कि हमारे अदर एंड्रॉयड फ़ोन में ऑप्शन होता है। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आए एंड आपकी जो प्रॉब्लम है वो शॉर्ट आउट हो जाए। थैंक यू, बाय बाय।